हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज हम लेकर आए हैं घर का वैद मदार के पौधे से औषधि बनाएंगे और आप लोग के दिखाएंगे। पुरानी से पुरानी काली खांसी, कफ वाली खांसी, सूखी खांसी, जैसी भी खांसी हो, आप लोग घर बैठे औषधि बना करके खाएंगे तो इसको खांसी को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। तो दोस्तों चलते हैं, कली को तोड़ लेते हैं। तो दोस्तों मैंने कली को तोड़ लिया है और इसको घर पे ले करके थाली में रख लिया है इस तरह से। दोस्तों आप लोग को ये ध्यान देना है कि कली जो खिली ना हो, फूटी ना हो, उसको हम तोड़ेंगे। अगर उसको मैंने तोड़ लिया है तो उसको छांटेंगे और बंद कली ही यूज करेंगे। बंद कली को इस तरह से तोड़ेंगे बारीकी। बारीकी कली को तोड़ेंगे, तोड़ के इकट्ठा करेंगे। लगभग 50 ग्राम तक ले कली मैंने तोड़ लिया है एक कटोरी में। इस तरह से आप लोग दे सकते हैं। बंद कली केवल यूज किया गया है, तोड़े हैं। और इसके लिए इसमें काली मिर्च का प्रयोग करेंगे। 50 ग्राम मदार की कली है तो इसमें 20 ग्राम के लगभग काली मिर्च और कुछ सेंधा नमक, ब्लैक साल्ट यूज करेंगे। और इसको सिलबट्टे की सहायता से ही पीसेंगे, क्योंकि इसको मिक्सर या कोई ऐसी धातु नहीं पीसा जाता है, सिलबट्टे पे यूज किया जाता है। तो हमने नमक ले लिया है, सेंधा नमक, और इसको स्वादानुसार से अधिक थोड़ा डालेंगे, क्योंकि कफ को काटने में आसानी होती है। इस तरह से बारीकी सिलबट्टे पे इसको पीसेंगे। और काली मिर्च इस तरह से 20 ग्राम डाल के मिक्स करेंगे। इस तरह से आप लोग देख सकते हैं, सिलबट्टे की सहायता से बारीकी इसको पीसेंगे इस तरह से, ताकि ये चिपचिपा बन जाता है। और इसको आसानी से इस तरह से गोलिया लेंगे। और इसको गोलियाने के बाद इस तरह से इकट्ठा करने के बाद अब इसको मटर के दाने के जैसे बनाना स्टार्ट करेंगे, छोटी छोटी मटर के दाने की जैसे। और इसको बना करके इकट्ठा करेंगे इस तरह से। तो दोस्तों इतना तो आप लोग भी कर सकते हैं अपने घरों में। अगर नहीं बना पाते हैं तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि कैसे बनता है, क्या सामग्रियाँ लगती है, तो हम आप लोग बता सकते हैं। इस तरह से दोस्तों कागज़ पर ही सुखाना है, किसी थाली या प्लेट पर नहीं, क्योंकि जो पानी निकलता है वो सीधे कागज़ में सूख जाता है। इस तरह से आप धूप में सुखा करके और इसको सुबह शाम दोपहर लेने से काली खांसी जड़ से ख़त्म कर सकती है। तो दोस्तों मेरा वीडियो कैसा लगा, लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर।